तो गाइस आज हम एक साइंस का बहुत ही शानदार एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं, जो कि आपको पता ही हम किस प्रकार से एक्सपेरिमेंट करते हैं। और हमारे पास ऐसे एक्सपेरिमेंट की अनेक वीडियोस बनाई रखी हैं हमने, जो कि आपने हमारे चैनल पर देखी है। और आप सब्सक्राइब नहीं करते तो आपको सब्सक्राइब करना है और लाइक भी करना है गाइस। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, एक वेल्डिंग मशीन बनाने वाले हैं। तो गाइस हमने कर लिया है कंप्लीट पेंसिल को, तो आप देख सकते हो इसके दोनों मुंह को हमने कंप्लीट कर लिया है। तो हमारे पास है एक सीरीज भी इसका मुंह